الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم سلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما صدق اللہ العظیم. اور تیسری قسم یعنی جو اعلیٰ درجہ کے ہیں وہ تو اعلیٰ درجہ کے ہی ہیں، وہ خاص قرب رکھنے والے ہیں. یہ لوگ آرام کے باغوں میں ہوں گے، ان کا ایک بڑا گروہ تو اگلے لوگوں سے ہوگا اور تھوڑے پچھلے لوگوں میں سے ہوں گے. وہ مقرب لوگ سونے کے تاروں سے بنے ہوئے تختوں پر تکیہ لگائے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، اور ان کے پاس ایسے لڑکے ہوں گے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے. یہ چیزیں لے کر آمد و رفت کیا کریں گے، آب خورے اور آفتابے اور ایسا جام شراب جو بہتی ہوئی شراب سے بھرا جاوے گا. نہ اس سے ان کو درد سر ہوگا اور نہ اس سے عقل میں فطور آئے گا. اور میوے جن کو وہ پسند کرے اور پرندوں کا گوشت جو ان کو مرغوب ہو، اور ان کے لیے گوری گوری بڑی بڑی آنکھوں والی عورتیں ہوں گی جیسے پوشیدہ رکھا ہوا موتی. یہ ان کے اعمال کے سلے میں ملے گا، وہاں نہ بک بک سنیں گے اور نہ وہ کوئی اور بیہودہ بات، بس ہر طرف سے سلام ہی سلام کی آواز آوے گی. ان آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے مقربین لوگوں کا تذکرہ فرما کر کے ان کی نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے مقربین کی تعداد کا ذکر اگلی امتوں میں سے کتنے لوگ ہوں گے اور اس امت کے کتنے لوگ ہوں گے اس کا ذکر فرمایا ہے. سب سے پہلے نمبر پر بات یہ سمجھنا ہے کہ یہ سبقت کرنے والے، جیسے پچھلے سبق میں آیا تھا، ان کو خدا تعالیٰ کا خاص قرب رکھنے والا بتایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ کا قرب اور قرب خاص کن اعمال سے حاصل ہوتا ہے،
तो पूरी शरीयत पर इंसान अमल करे, सुन्नतों का अपने आप को आदि और पाबंद बनाए, तो ये अल्लाह ताला की इताअत और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत बंदे को अल्लाह का क़ुर्ब अता करने वाली चीज़ है। लेकिन उसमें भी ख़ास तौर पर कुछ आमाल हैं जिन आमाल को अल्लाह तबारक ताला ने क़ुरान करीम में भी ज़िक्र फरमाया है कि जिससे अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल होता है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में भी इसका ज़िक्र फरमाया है। उन आमाल को ज़िक्र किया जा रहा है ताकि उन आमाल का इंसान खुद कहने वाला भी और सुनने वाले भी अपनी ज़िंदगियों में उन आमाल को इख्तियार करे जिसके नतीजे में अल्लाह तबारक ताला अपने फ़ज़ल से मुकर्रबीन में शामिल फरमा करके मुकर्रबीन के लिए जो अल्लाह ताला ने अपने फ़ज़ल से इनामात और दरजात मुकर्रर फरमाए हैं उनमें शामिल फरमा दे। अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल से कहने वाले को, सुनने वालों को और हमारी क़यामत तक की नस्लों को अपने फ़ज़ल से, रहम व करम से मुकर्रबीन में शामिल फरमा दे। आमीन या रब्बल आलमीन। बिहुर्मत सैयदिल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नमाज में ख़ास अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल होता है। खुसूसियत के साथ नमाज फ़राइज का एहतमाम किया जाए और फ़राइज के बाद नवाफिल का एहतमाम किया जाए तो इस सूरत में अल्लाह ताला का ख़ास क़ुर्ब इंसान को हासिल होता है। जैसा कि अहादीस में इसका तذکرہ है और हज़रत शेख हदीस नवर अल्लाह उमर क़दहू ने इसको हिकायत सहाबा में पांचवे बाब में नक़ल भी फरमाया है। हक़ ताला शानहु इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स मेरे किसी वली से दुश्मनी करता है मेरी तरफ से उसको लड़ाई का ऐलान है, और कोई शख्स मेरा क़ुर्ब उस चीज़ की बनिस्बत ज़्यादा हासिल नहीं कर सकता जो मैंने उस पर फ़र्ज़ की है। यानी सबसे ज़्यादा क़ुर्ब और नज़दीकी मुझसे फ़राइज के अदा करने से हासिल होती है। नमाज फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है, हज फ़र्ज़ है। जिस तरीके से अख़लाक़े आमाले ज़ाहिरा फ़र्ज़ हैं, इसी तरीके से आमाले बातिना भी फ़र्ज़ है। तकब्बुर से दिल को पाक करना ये फ़र्ज़ है। कुफ्र और शिर्क से पाक करना फ़र्ज़ है। बुरे अकायद से अपने दिल को साफ रखना, बिदआत से अपने आप को दूर रखना ये फ़र्ज़ है। हुब्बे दुनिया और हुब्बे माल से जो अल्लाह के यहाँ जहन्नम का बाइस हो सकता है उससे अपने आप को पाक रखना फ़र्ज़ है। और अख़लाक़े हमीदा से मुत्तसिफ करना ये फ़र्ज़ है। तवाज़ो अपने अंदर पैदा हो, इखलास पैदा हो, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हो, ये सब आमाले बातिना हैं और ये भी ज़रूरी हैं। हाँ तो खैर, सबसे ज़्यादा क़ुर्ब और नज़दीकी मुझसे फ़राइज़ के अदा करने से हासिल होती है और नवाफिल की वजह से बंदा मुझसे करीब होता रहता है।
तहज्जुद पढ़ी, नवाफिल। नवाफिल में सबसे ज़्यादा अहम नवाफिल तहज्जुद है। इशराक है, चाश्त है, अवाबीन है, तहय्यतुल वुज़ू है, तहय्यतुल मस्जिद है, सलातुत तौबा है, सलात शुक्र है, सलातुल हाजत है। और नवाफिल का एहतमाम हमारे बड़ों ने इसको करके दिखाया है। आज हम लोग कहते हैं हमारे पास वक्त नहीं है, इसका रोना हम रोते हैं। इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह जो इस्लामी सल्तनत के काजील कुजात यानी चीफ जस्टिस है, हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में, उस वक्त हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह की हुकूमत सिर्फ एक मुल्क पर नहीं थी, दुनिया के कई हिस्सों पर थी। और उस इस्लामी सल्तनत के इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह काजील कुजात चीफ जस्टिस थे। अंदाज़ा लगाया जा सकता है कितने मशगूल होंगे, कितनी मसरूफियत होगी, और साथ में दर्स व तदरीस पढ़ने पढ़ाने का काम और दूसरे भी काम। लेकिन इसके बावजूद इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मनकूल है कि रोज़ाना 200 रकात नफल नमाज पढ़ते थे। इमाम आज़म अबू हनीफा अलैहि रहमा के बारे में बहुत मशहूर है कि 40 साल तक ईशा के वज़ू से फजर की नमाज़ पढ़ी, रात भर इबादत में मशगूल रहते थे। तो नमाज नफल है, उसका एहतमाम, नफल रोज़ों का एहतमाम, नफली सदक़ात का एहतमाम, नफली उम्रे और हज का एहतमाम, और इसी तरीके से दीगर जो नवाफिल के कबील से काम हैं उनका एहतमाम, जिससे अल्लाह ताला का क़ुर्ब और नवाफिल की वजह से बंदा मुझसे करीब होता रहता है, यहाँ तक कि मैं उसको अपना महबूब बना लेता हूँ, तो फिर मैं उसका कान बन जाता हूँ जिससे सुने, और उसकी आँख बन जाता हूँ जिससे वो देखे, और उसका हाथ बन जाता हूँ जिससे वो चीज़ को पकड़े, और उसका पाँव बन जाता हूँ जिससे वो चले। अगर वो मुझसे कुछ मांगता है तो मैं उसको अता करता हूँ, और किसी चीज़ से पनाह चाहता हूँ तो मैं पनाह देता हूँ। आँख कान बन जाने का मतलब ये है कि उसका देखना, सुनना, चलना, फिरना सब मेरी खुशी के ताबे बन जाता है, और कोई बात भी मेरे खिलाफ़ मर्ज़ी नहीं होती। किस क़दर खुश नसीब हैं वो लोग जिनको फ़राइज़ के बाद नवाफिल पर कसरत की तौफीक हो और ये दौलत नसीब हो जाए। अल्लाह ताला शानु अपने फ़ज़ल से मुझे और मेरे दोस्तों को भी नसीब फरमाए, ये हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह की दुआ है। अल्लाह ताला कहने वाले को, सुनने वालों को और हमारी क़यामत तक की नस्लों को अल्लाह ताला फ़राइज़ के साथ कसरत नवाफिल का एहतमाम करने की तौफीक अता फरमाए, आसान फरमाए, मदद फरमाए। नीज रिवायत में भी है और कुरान करीम में भी है, अल्लाह ताला ने साफ तौर पर फरमाया कि सजदा करो और तकर्रुब हासिल करो। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, कहते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء। बंदा सजदे की हालत में अपने रब से इंतहाई करीब होता है, चुनांचे कसरत से दुआ करो सजदे में, दुआ कबूल होती है। जब अल्लाह ताला का इंतहाई करीब हो जाता है और फिर मांगेगा तो अल्लाह ताला दे देंगे। लेकिन याद रखना चाहिए कि सजदे में दुआ
अरबी ज़ुबान की जाए जो क़ुरान में है, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है, जिनको अल्लाह से मांगा जाता है न के बंदों से। ऐसी दुआएं सजदे में की जाए और दूसरी ज़ुबान में न की जाए जिससे नमाज फासिद हो जाएगी। औरतें हैं, फ़र्ज़ में भी मांग सकती हैं वक्त है तो, सुन्नतों में, नवाफिल में। मर्द हैं, फ़र्ज़ इमाम है तो फ़र्ज़ में न मांगे, सुन्नतों में, नफल में, दीगर नमाजों में, सजदे में दुआ मांगे, यकीनन अल्लाह ताला सजदे की दुआ कबूल फरमाते हैं। हमारे अकाबिर में शाह फजलुर रहमान साहब गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह बड़े ज़बरदस्त मुहद्दिसीन में से हैं और अल्लाह की निस्बत नक्शबंदी सिलसिले के हैं। ख़ुद उनके बारे में लिखा है उन्होंने ही कि मैं जब सजदा में जाता हूँ तो यूँ महसूस करता हूँ कि मैंने अपने रब के कदमों में सर रखा है और सर उठाने का जी नहीं चाहता और मेरा रब मुझको प्यार करता है। क्या शान होगी उस सजदे की, अल्लाह हमें भी ऐसे सजदे नसीब फरमा दे। इसी तरीके से अल्लाह तबारक ताला बंदे से सबसे ज़्यादा करीब तहज्जुद की नमाज में होते हैं। जब अल्लाह करीब बंदे से तो बंदा भी अल्लाह से करीब हो जाएगा। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, तिर्मिदी शरीफ की रिवायत है, अन अम्र इब्न अबसा रदियल्लाहु ताला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الاخر فان استطعت ان تكون ممن يذكر الله في تلك الساعه فتكن। अम्र इब्न अबसा रदियल्लाहु ताला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नक़ल करते हैं कि रब तबारक व ताला बंदे से रात के आखिरी हिस्से में सबसे ज़्यादा करीब होते हैं। जब यह हाल है तो आप अलैहिस्सलाम ने उम्मत को इरशाद फरमाया कि अगर तुमसे उस घड़ी में अल्लाह के ज़िक्र करने वालों में से होने की इस्तेआत हो तो अल्लाह का ज़िक्र करने वालों में से बन जाओ, यानी गफलत के साथ पढ़े न रहो, सोते न रहो, उठो नमाज पढ़ो, उठो अल्लाह से दुआएं मांगो। अल्लाह ताला खुद समाए दुनिया पर आकर के ऐलान फरमाते हल मिन मुस्तग़फिरिन फ़ाग़फिरु लह, हल मिन मुब्तलन फ़ाउआफ़ी, है कोई मग़फ़िरत चाहने वाला कि मैं माफ़ कर दूँ, है कोई रिस्क का तालिब कि मैं उसे रिस्क दूँ, है कोई मुसीबत ज़दा मैं उसे आफ़ियत दूँ, वगैरह वगैरह। अल्लाह का ज़िक्र किया जाए, लिहाजा ये बड़ा अल्लाह, जब अल्लाह बंदे से करीब होते हैं तो यकीनन बंदा भी अल्लाह के ज़िक्र करने वालों में से हो जाएगा, ख्वाब गफलत से बेदार होगा तो यकीनन बंदा भी अल्लाह का क़ुर्ब हासिल कर लेगा। हज़रत अबू उमामा रदी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है जिसको इमाम तिर्मिदी अलैहिर रहमान ने नक़ल किया, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैकुम बिक़ियाम अल्लैल फ़इन्नहु दाबु अस्सालिहीन क़ब्लकुम وهو قربة لكم إلى ربكم ومكفرة للسيئات ومنهاة عن الإثم। कि तहज्जुद को लाजिम पकड़ो, तहज्जुद की नमाज, क़याम लैल,
यानी तहज्जुद में उठने को और नमाज पढ़ने को लाजिम पकड़ो, इसलिए कि ये तुमसे पहले तमाम सुलहा का तरीका रहा है। और तहज्जुद रब तुमको रब से करीब करने वाली चीज़ है। बग़ैर तहज्जुद के रब का तकर्रुब मुश्किल है। इल्ला माशा अल्लाह, गुनाहों को ख़त्म करने वाली चीज़ है, सैयाद को ख़त्म करने वाली चीज़ है और गुनाहों से रोकने वाली चीज़ है। जो तहज्जुद की पाबंदी करता है अल्लाह अपने फ़ज़ल से गुनाहों से उसे बचा लेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबी के बारे में अर्ज़ किया गया कि वो तहज्जुद भी पढ़ता है और चोरी भी करता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन करीब इसको उसकी नमाज चोरी से बाज रख देगी। और ऐसा ही हुआ, वो चोरी से बाज आ गया। तो गर्ज़ ये कि ये अल्लाह का तक़ुर्ब हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया फ़राइज़ का अहतमाम और कसरत नवाफिल का अहतमाम और उसमें भी ख़ास तौर पर सजदों का अहतमाम, सजदे में दुआओं का अहतमाम, ये अल्लाह का तक़ुर्ब हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया है। इसके अलावा भी और अवसाफ़ हैं जो अल्लाह के मुकर्रबीन के कुरान करीम में अल्लाह ताला ने ज़िक्र फरमाए हैं। अल्लाह ताला की खशियत से मुत्तसिफ होना, रब की निशानियों पर यकीन हासिल होना, किसी भी तरह का शिर्क न करना, न शिर्क जली न शिर्क खफी, अल्लाह की दी हुई चीज़ों को अल्लाह के रास्ते में खर्च करना, और फिर इन सब को करने के साथ दिलों में इस बात का खौफ रहे हमेशा कि अल्लाह के पास जा कर के हिसाब देना है। उलाइक युसारिऊन फिल खैरात वहुम लहा साबिकून। और भी औसाफ अल्लाह तबारक ताला ने कुरान करीम में नक़ल किए हैं जो तंग दस्ती में और फरावानी में अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, जो नेमतें अल्लाह ने दी हैं, गुस्से को पी जाते हैं, माफ़ करते हैं, एहसान का सलूक करते हैं, तो ये सब मुकर्रबीन के औसाफ़ हैं। अल्लाह ताला हम सब को और हमारी क़यामत तक की नस्लों को मुकर्रबीन में अपने फ़ज़ल से शामिल फरमा दे। अल्लाह ताला इस कहने सुनने को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला कहने वाले के लिए, सुनने वालों के लिए, अक्वाम आलम के लिए इसे हिदायत का, नजात का, अमन का ज़रिया बनाए, फितनों से हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत की मग़फ़िरत फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत पर रहम फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत को नेक हिदायत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत की इस्लाह फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत के हक़ में तदबीर फरमाए। दुश्मनों की तदबीरों को ख़त्म फरमा दे और दुश्मनों को मغلوب फरमा दे। अल्लाह ताला इस्लाम की, मुसलमानों की, उम्मत की हिफाजत फरमाए। मसाजिद की, हरमैन शरीफ़ैन की, मदारिस और जामियात और खानकाओं की, मकातिब और मराकिस की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला उम्मत की मदद फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बिहुर्मत सैयदिल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين।